दोस्तों आज तो झूमना तय है भाई, यहाँ पे उड़ा दिया भाई प्रोसेसर। आज यार प्रॉपर एक पीसी बिल्ड करने वाले। अगेन काफी लंबा टाइम, 6 हफ्ते भर का टाइम हो गया था पीसी बिल्ड पे बातचीत, तो मैं ले आया यार एक चीपेस्ट, अगेन यार सस्ता मुस्ता एकदम खेल खूल वाला पीसी एकदम बोल सकते हो। अगेन हम लोग यहाँ पे जो प्रोसेसर यूज करने वाले i5 4th जनरेशन, ठीक ठाक है। आज से पहले मैंने इसके ऊपर कोई पीसी बिल्ड करा नहीं था ऐसा, जितना मैं रिमेंबर कर पा रहा हूँ, तो उसको करेंगे। साथ में हो सका तो यार जीपीयू के साथ पेयर अप करके गेम वेम भी टेस्ट करेंगे। अगेन देखो, अगर आप बेसिक वर्क के लिए कोई प्रोसेसर ढूंढ रहे हो या पीसी बिल्ड करना चाहते हो, शायद ये कंसिडरेबल रेंज है। इवन प्राइस भी आपको 10,000 के अंदर ही पड़ेगा। बट क्या है, क्या कुछ है, सब कुछ चला के देखते हैं, मजा तो टोटली फन आने वाला। बाकी एक चीज मैं पहले ही बोल देता हूं भाई, मैं आपको बिल्कुल प्रेफरेंस नहीं देता हूं इतने पुराने प्रोसेसर यूज करने के लिए। बट हाँ, हम लोग यार एक टेस्टिंग टाइप का है कि अगर किसी को बेसिक वर्क करने हैं, क्या ये प्रोसेसर इतना दमखम रखते हैं कि आज की गेम्स या एंड्रॉइड गेम्स चला पाए, वो सब फाइंड करने का अलग ही फन है। बाकी आओ, सबसे पहले मैं आपको पार्ट्स बताता हूं, फिर पीसी बिल्ड करते हैं, धुआंधार आ जाओ। चलिए दोस्तों, फिर अब मैं आपको पार्ट्स बताता हूं। देखो, जितने भी पार्ट्स हम लोग यहाँ पे यूज कर रहे हैं ना, मेजर सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगेन अमेजोन का, और अगर हमारी वेबसाइट से खरीदना चाहते हो तो आपको यार कमेंट में पिन में मिल रहा होगा, तो वहां से भी आप परचेज कर सकते हो। चलो जल्दी पता है। सबसे पहले प्रोसेसर अपना जो है, यहाँ पे हम लोग i5 4th जनरेशन यूज कर रहे हैं। अपना ये 4 कोर 4 थ्रेड का प्रोसेसर है बेसिक वर्क के लिए। ओके, अगेन इस प्रोसेसर के साथ भाई पेयर भी हमें मदरबोर्ड करना पड़ेगा H81, तो उसको हमने यहाँ पे जेब्रॉनिक्स का उठा लिया। कोई भी ब्रांड, वैसे तो प्रेफरेंस आपके हो, जेब्रॉनिक्स थोड़ा सा हल्के में हो जाता है। और वैसे भी जो यार ये पीसी बिल्ड कर रहे होंगे थोड़ा बजट में ही रह के ना, तो जेब्रॉनिक्स का अपना H81 ठीक मदरबोर्ड है। 2 आपको रैम के स्लॉट भी मिल जाते हैं, DDR3 टाइप के मेन अपना प्रोसेसर आ जाता है। साथ में जीपीयू भी आप X16 स्लॉट लगा सकते हो, NVMe SSD का भी सपोर्ट दे दिया, तो भरपूर फीचर्स के साथ आता है। शायद USB 3.0 का भी स्लॉट है, अगर आपके कैबिनेट में तो यू कैन यूज इट। तो मेन ये हो गए। रैम अपनी यार DDR3 हम लोग यहाँ यूज करने वाले। तो ये अपना बेसिक सारा सिस्टम का ओवरव्यू था। मेन अगर बात रही कैबिनेट की, तो देखो अगर फैंसी कैबिनेट लोगे तो बजट ज्यादा पहुंच जाएगा, 15 तक भी जा सकता है। बट हाँ, अगर हल्के कैबिनेट लोगे तो 10 के अंदर आराम से डन हो जाएगा, 10 के 8 में भी हो सकता है। और पावर सप्लाई भी अपनी जो है इसके लिए बेसिक चल जाएगी। वैसे आप चाहो तो हैवी अच्छी खासी ले सकते हो, तो आप पे है यार। बट हाँ, इन सिस्टम्स के लिए हल्की फुल्की आती है वही जेब्रॉनिक्स इन सब की, तो वो सबसे कंसिडरेबल है। ठीक है, ये हम लोग पार्ट्स यहाँ पे यूज करने वाले हैं। बाकी आओ अब सबसे पहले बिल्ड ऑन करते हैं, लिंक सबका मिल ही रहा होगा। ठीक है, चलिए फिर फटाफट से यहाँ पे पीसी बिल्ड हो जाए यार। सबसे पहले यहाँ पे अपना पार्ट्स लाके रख देता हूँ। तो ये अपना मेजर यूनिट रहने वाला है। मदरबोर्ड आ गया। मदरबोर्ड अपना भाई जेब्रॉनिक्स वाला बड़ा बेसिक सा बनाते हैं। ये अपना स्लॉट आ गया यार सीपीयू का। प्रोसेसर जहां आप डालोगे तो इसको सिंपली मैं यहाँ पे ओपन कर देता हूँ, और मेजर अपना यूनिट ये आ गया प्रोसेसर। थोड़ा सा गौर फरमाइएगा तो भाई i5 4th जनरेशन लिखा आपको दिख जाएगा। इसके बाद तो ये वाला पॉइंट आपको पता ही है, ये वाला जो यहाँ पे बना हुआ है इसके साथ मैच मूच कर देना होता है, और सिंपल इसको स्लॉट में बिठा दिया, बंद कर दिया सर। यहाँ पे एकदम फ्रिक्शन तरीके से सेट। थोड़ा हमें यहाँ पे थर्मल पेस्ट की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि उसके बिना यार पीसी ठंडा कूल कैसे होगा। तो यहाँ पे हमने इसको भी थोड़ा आराम से लगा दिया है, जितना जरूरत है उतना लगा दो। बाकी यहाँ डोंट मिस आवर चॉकलेटी फैन। ये फैन वैसे मिलता नहीं है भाई इस प्रोसेसर के साथ, हल्का फुल्का छोटा मोटा मिलता है, बट ये मेरे को पसंद है और ये मेरे को थोड़ा सही लगता है लुक वाइज, तो मैं इसको यूज करने वाला हूँ। वैसे आपको अगर खरीदोगे परचेज करोगे तो इस टाइप का नहीं मिलेगा, पहले ही बताया। तो ये अगर आप 10th जनरेशन के प्रोसेसर लोगे ना इंटेल के, तो वहां देखने को दिखते हैं भाई ये वाले फैन। तो इसको मैंने झापट तरीके से यहाँ पे इसको भी इंस्टॉल मार दिया। साथ ही साथ अपना ऊपर के साइड आपको CPU फैन लिखा हुआ भी दिख गया होगा ये स्लॉट में। बस मैं इसको यार कनेक्ट कर देता हूँ, और ये लो यार, ये भी रेडी। देखा जाए तो पिक्चर परफेक्ट यार। प्रोसेसर अपना यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है। अब बारी है भाई रैम की, तो उसको इंस्टॉल करना तो और आसान है। बस आपको स्लॉट ओपन करना है और रैम को इसके अंदर यार डाल के बस ठट कर देना है, और सेट हो गया। रैम सबसे आसान काम है भाई पीसी बिल्ड में इंस्टॉल करना। और रैम के बाद मेजर यूनिट भाई SSD, इसको इंस्टॉल करना भी काफी आसान है। अगेन इस मदरबोर्ड में अपने को NVMe का स्लॉट मिल जाता है। वैसे आप चाहो तो SATA भी यूज कर सकते हो, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट चलो NVMe है तो मैं लगा देता हूँ। NVMe से रेट बढ़ जाता है, मैं आपको पहले ही बता देता हूँ। ठीक है, यहाँ पे SSD में मैंने स्क्रू अप कर दिया और ये परफेक्टली यहाँ पे सेट हो गया। और इसी के साथ दोस्तों अगर बताऊं तो हमने पीसी बिल्ड का आधा काम डन कर लिया, सब कुछ सेट है। इसके अलावा मैंने यहाँ कैबिनेट रेडी कर चुका हूँ, और कैबिनेट में पावर सप्लाई भी आप देख सकते हो। नीचे के साइड फैन रख के पूरी तरीके से यहाँ पे इंस्टॉल मार दिया। अब देखो मैंने तो यहाँ पे यार 550 लिया है, और अगर चाहो तो कम पे भी काम चल जाएगा, ये पीसी चल जाएगा, और 450 पे भी वर्क कर जाएगा इजीली। पावर सप्लाई अच्छी लेनी चाहिए, तो अगर हो सके वैसे थोड़ा महंगा पड़ जाएगा, तो आप देख लेना, सस्ती वाली बेस्ट रहेगी। एक बार ये चीज डन हो गई ना, तो आपको पावर सप्लाई में से 2 मेजर वायर आपको उठा लेनी है, क्योंकि यहाँ पे अगर आप जीपीयू भी लगाओगे तो उसको एक्सटर्नल पावर तो चाहिए नहीं। एक सबसे पहले हेल्दी केबल टाइप की आएगी, ये अपने यार मदरबोर्ड को पावर देने के लिए, इसको आपको साइड से निकाल लेना, यही जगह रहता है। एक सीपीयू को पावर देने के लिए अप साइड से आएगी एकदम वायर, तो उसको वहीं से ऊपर से निकाल के आपको लगा देना है। इसके अलावा यार अगर कैबिनेट में लाइट वाइट का जुगाड़ उगाड़ है, अगर आपको लगता है ऐसे फैन वैन है, जैसे इस कैबिनेट में तो है अपने यार 3-4 फैन, तो मैंने सिंपली क्या किया, कैबिनेट के जितने भी
भी फैन थे उनकी एक वायर आती है साटा वाली, उसको पावर सप्लाई से ही सबको पावर देंगे, तो उसको मैंने साटा वाला जो केबल आ रही थी अपनी पावर सप्लाई से उससे कनेक्ट कर दिया, और एक कनेक्शन करने के बाद भाई सारे फैन भी अपने चालू हो चुके हैं। वायर का भी हमने मेजर रूप से सारा काम कर दिया। आगे अब दोस्तों यहाँ पे मैं कैबिनेट लेके आ चुका हूँ, और ये कैबिनेट अगेन आप जो भी पीसी बिल्ड करते हो उसका कैबिनेट अलग भी हो सकता है सर, ठीक है, दैट्स नॉट अ बिग डील। अगेन ये आप पे टोटली डिपेंड करता है। यहाँ पे कैबिनेट आने के बाद आपके पास यार एक आयो शील्ड मिलेगी, इस तरीके का प्लेट होती है, ये आपको मदरबोर्ड के बॉक्स में ही मिलेगा। इसमें ये 3 चीजें होती है, इसको नीचे की साइड रखना है, और यहाँ पे मैं मारता हूँ इंस्टॉल। ये चीज इंस्टॉल हो गई तो बस आपको अपना यार मदरबोर्ड लेके आ जाना है। और ये कैबिनेट के हिसाब से मदरबोर्ड तो काफी छोटा है, यहाँ पे इसको मैंने लगा दिया, देख सकते हो कोपचे में आ गया एकदम। स्क्रू सारे भाई आपको कैबिनेट के साथ ही मिलते हैं, तो ये वाला स्क्रू देख रहे हो, यस यार इसको हमें यूज करना है। 4 स्क्रू तो वैसे इसके अंदर लगेंगे, तो मैं चारों कोने पे एक एक स्क्रू मार देता हूँ फटाक से, और ये अपना डन हो गया। स्क्रू करते ही भाई पीसी हमने ऑलमोस्ट डन कर दिया, आपको सही बताऊं तो इतना सा काम था बस। अब अपने को क्या करना है, बस वायर लगानी है। तो आपको सबसे पहले यहाँ नोटिस कर रहे होगे ये आ गया भाई पोर्ट, ये बेसिकली मदरबोर्ड को पावर देने वाला है। तो हमने एक मदरबोर्ड के लिए एक मोटी हेल्दी वायर तो पहले से ही निकाल ली थी, हियर यू कैन सी। तो इसको मैं सिंपली यहाँ पे लगा देता हूँ, इसमें थोड़ा पावर लगाना पड़ता है और थोड़ा सही से सेट करना पड़ता है, वरना आपका पीसी नहीं चलेगा। तो ये प्रॉपर यहाँ सेट हो गई है। इसके अलावा एक ही चीज को और पावर चाहिए, वो है प्रोसेसर, और उसकी पावर जाती है, ये देखो यहाँ पे आपको पोर्ट दिख रहा होगा। तो बस मैंने ये वायर, ये जो हमने सीपीयू वाली निकाली थी, इसको यहाँ पे कनेक्ट कर दिया और मामला सेट हो गया सर। देख सकते हो ये दोनों मेजर वायर हमने यहाँ पे इंस्टॉल कर दिए। इसके अलावा भाई और कुछ ज्यादा कुछ बचा नहीं है अब। अच्छा, ये जो आप देख रहे हो ना, ये साटा एसएसडी लगाने की जगह, अगर आप साटा एसएसडी यूज करते हो तो ये कनेक्टर यूज होंगे। अब आई बटन पे वीडियो देख लेना, हमने साटा के ऊपर बनाई रखी है वीडियो। एट द एंड भाई अब आपको सिर्फ फ्रंट के कनेक्शन लगाने। एक चीज मैं आपको बता देता हूँ, ये जो स्लॉट आपको दिख रहा है ना, ये जीपीयू का। अगर इन केस इन फ्यूचर आप 730 या ऐसा कोई जीपीयू लगाते हैं, इवन अभी हम लोग आगे टेस्ट में यूज करेंगे ना, तो वो सब यहीं पे इंस्टॉल होंगे। बाकी नीचे अपने मेजर आता है, सबसे पहले एचडी ऑडियो वाली आपको कनेक्शन ढूंढना है, सब पे लिखा रहता है नीचे बारीकी के साथ। तो आपको मदरबोर्ड पे सर्च कर लेना, एचडी ऑडियो लग जाएगा। यूएसबी भी आप इजीली लगा सकते हो। यूएसबी 3.0 का पोर्ट होना मुश्किल है, बट हाँ इस मदरबोर्ड में इन्होंने दिया, अगेन आपके कैबिनेट में भी होना चाहिए, तो उसको भी आप इजीली कनेक्ट कर दोगे। और एट द एंड भाई जिससे पीसी आपका स्टार्ट होता है, फ्रंट के कनेक्शन वो भी आपको मिल जाएंगे, और वो हमेशा यार मैनुअल के अंदर से आपको नोटिसेबल तरीके से उसको कनेक्ट करना है। तो एक बार ये चीज डन हो गई भाई, पीसी बिल्ड अपना डन हो चुका है। आपको बता दूं यहाँ पे सब कुछ तैयार है, फ्रंट के सारे कनेक्शन तो हमने लगा ही दिए। अब इसको रन करते हैं, आ जाओ। चलिए दोस्तों, यहाँ पे सब कुछ रेडी हो चुका है, देख सकते हो पीसी टॉप क्लास यहाँ पे रेडी हो गया। एक चीज और मैं आपको बताता हूँ, ग्लास व्लास आप एक्सटर्नल लगा सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं, बाद में लगा लेना। पहले पीसी हम लोग चेक करते हैं। तो यहाँ सब कुछ सही है, मैंने तार वार लगा दी और ये मारा ऑन। और साथ ही साथ भाई लाइट वाइट का अगर सिस्टम होगा कैबिनेट में तो इजीली हो जाएगा। और यहाँ पे आप डिस्प्ले पे भी देख सकते हो जेब्रॉनिक्स आ चुका है, क्योंकि हमने उसका मदरबोर्ड यूज करा है। अगेन मुझे लगता है आराम से पीसी अपना चल जाएगा। बिल्कुल सर, वर्किंग है, ठीक है, सिस्टम अपना रन हो रहा है। और उधर देख सकते हो, अगर करीब से दिखाऊं थोड़ा, तो देख सकते हो पीसी अपना इतना एरिया में, इंटेल का फैन चल रहा है धुआंधार, वो अपनी एनवीएमई एसएसडी आ गई, सब कुछ अपना टॉप लॉन्च यहाँ पे वर्क कर रहा है। और यहाँ डिस्प्ले भी अपने पास आ चुकी है। एंटर करता हूँ, देखो इसमें मैंने विंडोज 10 बेसिकली जो है वो मेरी एनवीएमई में इंस्टॉल थी, इस कारण डायरेक्टली ओपन हो गया। 10 डालना है या फिर 11, इन पे आई बटन पे आपको वीडियो मिल जाएगी। साथ ही साथ हमने ड्राइवर्स पे भी बना रखी है, तो वो भी मिल जाएगी। और ये विंडोज भी अपनी टॉप क्लास चल चुकी है। गेम्स अभी टेस्ट करते हैं बिल्कुल सर बारीकी के साथ। पर सबसे पहले एक बार मैं आपको स्पेक्स दिखा देता हूँ सिस्टम के। हियर यू कैन नोटिस भाई 8GB के आसपास हम लोग रैम यूज कर रहे हैं, i5 4th जनरेशन प्रोसेसर है। और डिस्प्ले में आप देखोगे तो अभी मैंने इसमें कोई जीपीयू नहीं लगाया, तो इंटीग्रेटेड 4600 वाले अपने एचडी ग्राफिक्स मिल रहे हैं। तो ये कंप्लीटली सिस्टम का ओवरव्यू, वही है सस्ती मस्ती। ठीक है दोस्तों, ये कंप्लीटली ओवरऑल पीसी बिल्ड का सीन था। पीसी तो अपना रेडी, हमने पहले भी ऐसे छोटे मोटे कर रखे हैं। अगेन इसको बाय बाय का तो आपको बता ही दिए। अब सबसे पहले मैं आपको बेसिक दिखा देता हूँ, ये बेसिक वर्क के लिए डिजाइन है। अगेन मैं आपको बता दूं, गेमिंग वेमिंग हल्की फुल्की हो जाती है दोस्तों, बट हाँ कीप इन माइंड यार, मैं अगेन यार ऐसे पीसी आपको प्रेफरेंस नहीं देता हूँ। बट अगर आपका काम ही एकदम हल्का फुल्का है तो क्यों पैसे वेस्ट करने, इनसे भी काम चल जाएगा। बाकी आओ सबसे पहले बेसिक टेस्ट करते हैं। अगर स्टूडेंट्स हो या बिजनेस के लिए सोच रहे हो, तगड़ा रह सकता है, लेट्स सी। चलिए दोस्तों, बेसिक टेस्ट में वैसे ज्यादा कुछ है नहीं। देखो सबसे पहले तो विंडोज इसमें काफी फ्लेक्सिबल चल रही है। हियर यू कैन सी द रिजल्ट्स आर इन फ्रंट ऑफ यू। लाइक फाइल मैनेजर ओपन कर रहा हूं, देखो मिली सेकंड में इंटरेक्शन है भाई। मतलब हाँ यार, अगर देखा जाए तो i5 4th जनरेशन को बेसिक काम, जैसे आप यार टेली वैली टाइप की चीजें चलाना चाहते हो, आपके सामने रिजल्ट है सर, मुझे लगता है काफी सही रहेगा। यहाँ पे देख रहे हो, अरे भाई क्या फ्लुएंट है यार। कोई भी ऐप आप इंस्टॉल मार लो, स्पॉटिफाई पसंद है, गाने के शौकीन हो, ये लीजिए सर 2 सेकंड लगेंगे। महंगा जरूर है ऐप, नहीं स्पॉटिफाई नहीं, व्हाट्सएप डालना चाहते हो, बहुत सारे ऐप तो अवेलेबल ही है एज यू ऑल नो, ठीक है। तो वो भी आपको यहाँ पे देखो, व्हाट्सएप तो है ही अपना। तो ये सब चीजें आप इजिली इंस्टॉल करके डायरेक्टली यूज कर सकते हो बेसिक काम में, अगर आप इंक्लूड करना चाहते हो। बिजनेस वाली भी छोटी मोटी चीजें चली जाएगी। यहाँ पे अगर ब्राउजिंग की बात करूं, इंटरनेट सर्फ करना चाहते हो, तो ये देखो, ये लाइक हमारी मैंने न्यूज वाली वेबसाइट है, तो ये पकड़ के चलो, ये देखो क्या सही चल रही है यार। यहाँ पे अगर किसी मैं वेब को ओपन करता हूँ
और सामने रिजल्ट है यार, इंटरेक्शन इज टू स्मूथ, मतलब कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, आराम से आप यूज कर सकते हो और क्या ही चाहिए, वही वाली चीज है। यहाँ वेबसाइट में या इवन आप यार ब्लॉगिंग करना चाहते हो, वर्डप्रेस चलाना चाहते हो, उन सब के लिए ओके है। इवन यार यूट्यूब स्ट्रीमिंग लाइक यूट्यूब वीडियो, अरे इसको तो भाई सब्सक्राइब करो, बंदा ही कमाल है। यस यार हमारी वीडियो है यार, बिल्कुल आप देख रहे होगे तो ये देख सकते हो। मैं यहाँ पे अगर मेरे को लगता है 1080p चलाऊंगा तो मेरे को लग रहा है ये देखो 1080p चल रही थी, इतनी स्लो क्यों चल रही है, इसको रिफ्रेश रेट बढ़ाया जाए तो अब ये थोड़ी आई मेरे वाले काम में स्पीड वाली। तो यहाँ देख सकते हो स्मूथनेस परफेक्शन एट पीक, मतलब हाँ इन सब में कोई दिक्कत नहीं है। वीडियो वॉचिंग देख रहे हो 1080p परफेक्टली चल रही है, कोई दिक्कत नहीं। सब तो यार ऑनलाइन सर्फिंग का काम हो गया, वो सब तो हो ही जाता है, ब्राउजिंग वाला सारा काम हो जाएगा। अगर मैं ऑफिस की बात करूँ, काफी लोग बेसिक स्टूडेंट्स यार, स्टूडेंट्स नटखट हमारे जो हैं, तो उनके लिए भी कुछ चीजें देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखो स्टूडेंट्स के लिए मैं अभी यार ये एंड्रॉइड गेम्स चलाऊंगा तो उससे आपको ये ब्लू स्टैक का तो पता चल जाएगा। बाकी अगर डॉक्यूमेंट्स ये सब की बात करें, आपको अपने स्कूल के लिए वर्ड एक्सेल की चीजें बनानी है तो फन्नाटेदार तरीके से धुआं उड़ा दो भाई, इतनी स्पीड में। ये देख रहे हो, ये वैसे ऑनलाइन वाला है, बट हाँ अगर आप नॉर्मल भी डालते हो तो ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर से ये देखो, ये तो वर्ड ओपन हो गया, और अगर ये देखो ये अपना प्रेजेंटेशन वाला, ये भी बढ़िया चल रहा है, इन सब में कोई दिक्कत नहीं है। तो बेसिक काम एट पीक भाई आराम से आप कर सकते हो। मुझे तो लग रहा है काफी फ्लुएंट चल रहा है, बढ़िया चल रहा है। बाकी गेम्स टेस्ट में देखते हैं, उसमें तो और चीजें यार क्लियर करते हैं, लेट्स सी। बाकी हाँ यार फोटोशॉप तो मैं आपको दिखाना ही भूल गया, तो हियर यू कैन सी फोटोशॉप भी काफी सही चल रहा है। इंटरेक्शन टाइप अगर बात करूं, कूल है यार, कूल इनफ। ये देख रहे हो थोड़ा सा लैग है जरूर, मैं ये चीज बोलूंगा, एकदम परफेक्शन तो एकदम नहीं, बट हाँ थोड़ा सा जितना छोटा हल्का फुल्का सा रहता है वो वाला सीन है। तो यहाँ देख सकते हो ये तो यार ठीक चल रहा है, ठीक ठाक मजेदार है ना। ठीक है दोस्तों, बेसिक टेस्ट खुश हो गए होगे आप। हाँ यार बहुत सही चल रहा है, मतलब कि यूट्यूब वॉचिंग हो गई है, ये बेसिक काम आपको करने आराम से, कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब मेन बात करता हूँ यार जिस पे पूरी चीजें टिकी पड़ी है, काफी लोग गेमिंग के लिए इसको सोच रहे हैं, तो क्या गेमिंग हो सकती है, लेट्स एक्सप्लोर यार। सबसे पहले यहाँ पे यार मैंने यहाँ पे एंड्रॉइड गेम्स चलाई है, एंड्रॉइड गेम्स विदाउट ग्राफिक कार्ड चल रही है। अगेन मैं आपको बता दूं सिर्फ प्रोसेसर के बलबूते पे, और यहाँ पे आप देख सकते हो फ्री फायर तो चलो चली जाएगी, ये तो मुझे पता था, बट हाँ अच्छी चल रही है, स्मूथनेस के साथ चल रही है। एज सच नहीं बोलूंगा कि आप रिकॉर्डिंग करके अपलोड कर दोगे, इतना नहीं पॉसिबल है, बस गेम चल है हल्की फुल्की, वो भी कभी कदार अटक जाती है बीच में, ऐसा रहता है। उसके अलावा कॉल ऑफ ड्यूटी एक हैवी गेम में आती है, बट मैं भी आश्चर्यचकित हो गया क्योंकि ये चल पा रही थी, और चल भी ऐसी रही थी कि आप बोल सकते हो फ्री फायर टाइप भी चल रही थी। कभी कदार कहीं कहीं पे हुआ तो एफपीएस ड्रॉप, वरना यार नॉर्मल सारे कंडीशन वाइज गेम चल पा रही है। मैं ये नहीं बोलूंगा आप रिकॉर्ड कर लोगे, अपलोड कर दोगे यूट्यूब पे, ये पॉसिबल ही नहीं है कहीं से भी। आप बस गेम खेल सकते हो खुद से यार, दोस्तों के साथ अगर एंटरटेनिंग के लिए मल्टीपर्पज गेम्स खेल सकते हो। बात रही भाई पीसी गेम्स की, पीसी गेम्स यार थोड़ी सी हैवी पड़ जाएगी इस प्रोसेसर पे, पर फिर भी हमने टेस्ट मार दिया। यहाँ पे सबसे पहले GTA 5 मैंने चलाई, तो यहाँ पे 720 या 720 पे एकदम लो सेटिंग्स पे जब मैंने गेम चलाई, तो मेरे को लगता है भाई एफपीएस मीटर तो मैं लगा नहीं सकता हूँ, वरना तो गेम ही मुझे लगता है नहीं चलेगी। बट हाँ जो भी हल्का फुल्का वही 15-18 एफपीएस से ज्यादा नहीं आ रहे हैं यहाँ पे, तो वही गेम अपनी चल रही है। और यही अगर मैं ग्राफिक्स बिल्कुल लो कर देता हूँ, एकदम खत्म नल, तो यहाँ पे आप रिजल्ट देख सकते हो। अब थोड़े हद तक बेटर आपको दिख रहे होंगे, बट यहाँ पे ग्राफिक्स बिल्कुल खत्म हो जाते हैं, आंख वाख दर्द होने लग जाती है भाई इस ग्राफिक्स में, क्योंकि पिक्सल दिखते हैं। तो अगेन यार GTA 5 चल तो रही है, मैं सच बोलूंगा हल्की फुल्की चल रही है, बट वही है इतने लैग वैग में खेलोगे बैंड ही बच जाएगी। गेमिंग पीसी किसी भी रीजन से नहीं है। बाकी हाँ यार अगर आप इसमें माइनक्राफ्ट देखो तो वो डिसेंट चल जाती है। माइनक्राफ्ट तो एवरग्रीन गेम है, मैं वही बोलूंगा, हर कंडीशन में आप इसमें चला सकते हो, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाकी अब बात रही भाई ग्राफिक कार्ड के साथ, तो बिल्कुल मैंने ग्राफिक कार्ड यहाँ पे यार 730 अपना यार आई बटन से आप वीडियो देख सकते हो, उसको पेयर अप कर दिया इसके साथ। और अब इसका कंडीशन देखते हैं। सबसे पहले GTA 5 ये मैंने अगेन रन करी है, तो थोड़े से एफपीएस बढ़ते हुए नजर आ गई है, थोड़ी स्मूथनेस आ गई है, और 720 लो सेटिंग्स पे थोड़ा आप गेम खेल सकते हो, एज सच कंडीशन है। अगेन यार GT 730 ये सब ग्राफिक कार्ड जो होते हैं ये इतने भी पावरफुल नहीं है जितना आप सोच रहे हो। एज पर द ग्राफिक कार्ड जितने अभी के हैं उनसे कंपेयर में कुछ भी नहीं है, तो वही है हल्का फुल्का बस ग्राफिक प्रदान कर देते हैं और थोड़ी बहुत गेम चल रही है, वही वाला सीन है। माइनक्राफ्ट तो अपनी पहले भी चल रही थी। अच्छा दोस्तों एक चीज मैं क्लियर कट बता देता हूं, अगर आप सोच रहे हो ये सब प्रोसेसर लेके लेटेस्ट गेम लाइक वैलोरेंट खेल लूंगा, ये सब चीजें, तो शायद आप कहीं हद तक चला भी दो। काफी लोग बोलते हैं कि हाँ हमने चला दी 5/4 में, चल भी जाएगी मान लेता हूं मैं, बट बहुत सारी गेम ऐसी है जो सपोर्ट नहीं करेगी। सेकेंडरी जो कर जाएगी भाई एफपीएस बहुत ही कम आएंगे, तो हालत खराब हो जाएगी। बट वैलोरेंट टाइप गेम्स, कुछ ऐसी गेम्स है चुनिंदा जो लेटेस्ट है वो चल भी सकती है, 30 एफपीएस के आसपास आ भी सकते हैं, 20-25 के आसपास, बट मोस्टली ज्यादातर गेम्स यार कमजोरी है। तो आप इसको यार पीसी, अगर आप हार्ड को एकदम देखा जाए ना, अगर एकदम हार्ड लेवल की आप पीसी गेम्स के लिए अगर इसको कंसीडर, नहीं भाई नहीं बिल्कुल नहीं, बस एंड्रॉइड और बेसिक काम ज्यादा अच्छे रहेंगे। बाकी हल्का फुल्का कैजुअल कभी कदार वाली आप खेल सकते हो। बाकी ये कंप्लीटली ओवरऑल सीन था इस पीसी बिल्ड का होप सो आपको पसंद आया हो। अगेन यार बाय बाय का सबका बता ही दिया मैंने, आपको लिंक मिल ही जाएगा। बाकी चलो इस वीडियो में इतना ही, अगर पसंद आई हो तो बिल्कुल भाई लाइक कर सकते हो, सब्सक्राइब बनता है ऐसे टेक रिलेटेड वीडियोस के लिए शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय यार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।